Hello everyone, we are starting with new topic assignment. First of all, I am going to introduce you the word assignment, and then I will introduce you Hungarian method. Rather than introducing the Hungarian method, I will solve the Hungarian method. Rather than giving you the algorithm, it would be better if I solve it for you. Okay, please mute your camera, Faizan. Thank you so much. Now, what do you mean by assignment? Assignment basically means assigning a task. Okay, simple meaning is assigning a task. It can be to machine, to labor, anything. Okay, and when you are assigning a task to machine or labor, okay, suppose there are four machines. Okay, and suppose there are four jobs. Okay, and now suppose job one and machine one will require some time. Okay, you can say amount also, cost. If job one goes to machine one, it will cost 7 rupees. If job one goes to machine two, it will cost 6 rupees. If job one goes to machine three, it will cost 10 rupees. If job one goes to machine four, it will cost 9 rupees. Suppose similarly, you have some rupees values here. There is some cost value here. Okay, all cost values are there. Now you want each job, there are four jobs, so what you want, these four jobs that you are going to prepare, suppose machine shop jobs are there, so these jobs that you are going to prepare, that will be prepared on the machine, goes on machine, correct? So now in assignment, you want only one job to go to one machine. Suppose job one goes to machine two. Okay, so job two cannot go to machine two. It cannot go to machine two because machine one is already, machine two is already occupied. So if you want to save the time and also the cost, because time will be relevant to cost. So what do you want? If there are only four jobs, J1, J2, J3, J4, and if there are four machines, okay, so what do you want? This assignment of job should only be for one machine. Okay. This is very important. You don't want one machine to do two jobs, because if that happens, what will become? Another machine will remain idle. Okay, so first thing in assignment is you allocate one task, okay, to one person, or job one machine to one person, whatever you want to say. Only one task allocation per single entity. Okay, first thing. Second, what is very important is there is always assignment is most like cost. It will have cost matrix, and we know cost by nature should be minimized, correct? If we all remember, cost by nature should be minimized. So if it is minimized, this is always a minimization problem. Always remember, assignment problem should always be a minimization problem. Okay, I hope everyone is getting done. One more thing that is very important. Suppose there are five jobs and four machines, and what is our condition? One job should be allocated to one machine, so automatically one job will remain idle. One job will remain as it is, it will not be performed, correct? Na, one job will not be completed. So ideally, there is always a square matrix. Always remember, square matrix. What I'm going to say is assignment always has a square matrix. So what is first thing? It should allocate one task to one entity. Second, since it is always a cost matrix, it should always be a minimization problem. If it is a maximization problem, what we have to do? We have to convert it into minimization problem. Third thing, what I told you, it should always be a square matrix. Matlab, M should be equal to N. That is, row should be equal to column. Simple things that I'm telling you. Okay? I hope everyone is getting what I'm trying to explain. Okay? Should I proceed? Yes. Okay. Now, what is your final outcome? Suppose job one is assigned to machine one. You are allocating, you are using some algorithm, and you are finding that job one is getting assigned to job one, machine one, job two is getting assigned to machine two, job three to machine three,
and job 4 to machine 4. One second, just let me change this thing. Job 3 to machine 3 and job 4 to machine 4. So this allocation should happen in such a way that least cost should be achieved, minimized. So it is not like machine 1, if job 2 goes to machine 1, the cost would have been low. Whatever algorithm that we use, it always gives least cost, okay, for allocation of jobs. Always remember, or allocation of entity. It will always use least cost. It will always go for least cost for allocation of entity. It will not be like you can assign randomly. No random assignment is possible. There is never a random assignment like ek ko ek de dete na kya fark padta hai. Nahin. There is always a pre-planned assignment. There is not a random assignment. And then that assignment is possible by a method that is called as Hungarian method. What do we call that method as? Can you all repeat for me? What that method is called as? Where there is no random assignment, there is a logical assignment. Can anyone tell me? Hungarian method. Hungarian method. Now, I would like to conclude with all the theory with one more thing. That is last thing that I want to say. This is actually an LPP model, okay? You can solve the same assignment question by LPP also. But LPP will become long and tedious, okay? So rather than using LPP, there an Hungarian devised a method from the LPP and he devised his own algorithm, okay? So you can use your own algorithm, which is actually based on LPP only, but we don't use LPP. It would look like there is no usage of LPP. But what I'm going to tell you and what I'm trying to explain you is, please put your camera, Prateek. What I'm going to tell you is, algorithm, when we are saying something about algorithm, so we devise a method from LPP, and when you solve it by Hungarian algorithm, you would realize that it is something different, but this method is also derived from LPP only. So transportation that we have not yet covered is LPP part, then assignment is LPP part, whatever we covered was LPP part, and whatever we are, game theory is also LPP. So I hope you are understanding LPP forms a major chunk of your syllabus. Okay. So if you know LPP, what will happen is you will be more confident. Like you will understand that whatever you are studying is also or can also be solved by LPP. That is the reason I started with LPP. The only reason that I start with LPP at start is to give the students the confidence that everything is solved by LPP, even though you solve it by some another method. So we are actually going to start with the first question. Okay. Now I want to tell you something. I have not taken board questions, but trust me, I have not taken board questions just because I don't know which all varieties will come. See, in game theory, there was nothing as such as variety. There was application of method, but here there is a variety. So I want to cover all the variety. So that is the reason I have taken textbook questions, but trust me, similar questions are there in the board exam and more simpler questions are there in the board exam. Okay. So this is the solve the following assignment problem. Whenever it is not mentioned, you have to assume that it is minimization. First thing, since it is not mentioned, it is pre-assumed that this is minimization. That means that whatever value is there inside this matrix, all is cost value. And okay, and we need to minimize the allocation. Like suppose there are 1, 2, 3, 4, 5. Suppose this is job and this is machine. Just consider for yourself since you are starting. Okay, so you want to allocate one machine to one job. You can only allocate one machine to one job. So I will explain you how does Hungarian method work. Okay, simple as that. First thing that you should check is if it is a square matrix or not. So you can see it is a square matrix. So first condition is already met. If it is not a square matrix, what do we need to do? We will see it afterwards. Okay. Second thing we will see, we will do, first step is check for square matrix. Yes, it is a square matrix. Tick is done. Matlab, this is correct. Now we know that there, since it is a square matrix, now what you have to do is you have to do like R minus R min. What you have to do? R minus R min. So R minus R min, if I have to explain you R minus R min, I'll just write 1,
1, 2, 3, 4, 5. Okay, I'll write it here also. 1, 2. See, I'll not be able to draw that table because it won't be possible to draw that table. Okay, I'll just write everything in sequence. So R minus R min means what is the minimum value? Can anyone tell me what is the minimum value in the first row? 8. So what you have to do, 11 minus 8. How much it will be? 3. Then 17 minus 8. It will be 9. So 8 minus 8, 0. Then 16 minus 8, 8. 20 minus 8, 12. Now, next, R minus R min. Which is the minimum value? 6. Right? Yes. Mute yourself. 6. So what will happen if I am getting wrong anything? By human error, just let me know. So this will be 3, 1, 6, 0, and 9. Next minimum is, how much is the minimum? 12. So what will happen is, 1, 4, 3, 0, 4. Next minimum is 17, if I am not wrong. So this will come out to be 4. Okay. Next will be 7, 0, okay. Then I think 28 minus 17. Is it 9 or 11? 11. 11. Then 9. Okay. Last one, minimum is 10. 10, na? So this will be 4, 0, 2, 1, 3. So we have got something. Okay. We have completed the second step. Is it okay? Now, we will do the third step. What is the third step? I'll write it here. C minus C min. This is the procedure that you need to follow. So when you see C minus C min, look at the column, first column. So what is the minimum? I'll not write this value. Huh? I am one. You will automatically understand it. Okay. So now 1 is the minimum. So 3 minus 1 will be 2. Okay. Then again 2. Then 0. Then 3. Then 3. Next is again. Minimum is 1 or 0? Minimum. Column minimum 1. 0. Zero. So always 0. 0. 1 second. Always remember, when it is 0 now, you need not change anything. I think there is a... Oh my God. Just give me a second. Am I audible? Yes, sir. We will again write the third step. I don't know what happened with one note. I'll write C minus C min. So minimum is 1. So this will be 2, 2, 0, 3, 3. Just let me check whether I am recording the lecture or not. Yeah, it is getting recorded. Next, whenever there is a 0, you know the values will remain unchanged. So you have to do, see, if all the row columns were having 0, see, second column is having 0. Third is having 0, fourth is having 0. If first 10, fifth could also have 0, then we would not have carried out this step. Okay? So even though all the columns have 0, always check out whether C minus C min is possible or not. Okay? So in the second column, there is no possibility of C minus C min. Again, make us a habit of writing 9 minus 0, 1 minus 0, 4 minus 0, 7 minus 0, 0 minus 0. Or else you will do mistake in the exam. Now, third, it is again having 0. So 0, 6, 3, 0, this is 7, okay? 2. Again, it is having 2 zeros. So 2 0 ka average nahi lena hai. 0 hi minimum hai. So 8 minus 0, 8. Again, 0 minus 0, 0 minus 0, 11, 1. Last one minimum is how much? 3. So this will be 9. Then this will be 6, 1, correct? 6, 0. So this is my C minus C min and R minus R min value. Okay? Is it okay? Is it okay for everyone? Yes, sir. Yes. 290, I'll write it. I just want to write it in a proper way. It went unaligned. 29089. I'm not changing anything. Okay? Next is 2, 1, 6, 0, 6.
0 4 3 0 1 3 7 0 11 6, then 3, I think it was 0. Yeah. 0 2 1 0. Now what you have to do is, now comes the main method. इसको अच्छे से सुनो, okay? See, first row देखने का, अगर एक ही जीरो है, कितना जीरो है? एक ही जीरो, first row में एक ही जीरो है या नहीं? एक ही जीरो है ना? तो उसको क्या कर देने का? जब first row को allocate किया, first row में अगर एक ही जीरो है तो allocate कर दिया, तो इसमें एक भी जीरो नहीं बचा, correct? और उसका कॉलम चेक करने का, इसमें जीरो है कि नहीं, है या नहीं है. अब इंपॉर्टेंट चीज क्या थी, याद करो, जॉब्स में अगर एक रो में किसी को असाइन कर दिया तो इसको असाइन नहीं कर सकता हूं अब, करेक्ट? अगर मैंने सपोज करो ये मेरा जॉब थ्री है, करेक्ट ना, तो अगर मैंने जॉब थ्री मशीन वन को दे दिया ना, हाँ या ना? हाँ. तो मैं वही जॉब थ्री कोई और मशीन को थोड़ी ना दे सकता हूं, करेक्ट? करेक्ट. क्योंकि पहला रूल क्या था, वन एलोकेशन वन यूटिलाइजेशन, करेक्ट ना? तो उसके हिसाब से, आई होप एवरीवन इज ऑन द सेम पेज व्हाट आई एम सेइंग. यस. तो क्या करने का, सबसे पहले रो देखने का, इफ देयर इज अ जीरो, एलोकेट दैट जीरो एंड व्हाटएवर अदर जीरोस आर देयर, लाइक इन कॉलम, इफ देयर आर ऑल फुल कॉलम वाज जीरो, तो सबको कैंसिल कर देने का. एक ही जीरो है तो दिस विल नॉट बी एलोकेटेड. नाउ सेकंड रो देखने का, सेकंड रो में एक ही जीरो है क्या? हाँ. तो ये एलोकेट हो सकता है कि नहीं? हो सकता है. अब रो में तो कुछ कैंसिल नहीं होगा, आप कॉलम में देखने का, जीरो कहां पर है? यहां पर है, कैंसिल कर दो. ओके. नाउ अब थर्ड रो देखने का, थर्ड रो में पहले कितने जीरो थे? दो. तो प्रॉब्लम हो सकता था, बट क्योंकि ये कैंसिल हो गया तो अब ये एलोकेट हो सकता है या नहीं? हो सकता है, करेक्ट? अब जब ये एलोकेट हो गया तो रो में तो चांस ही नहीं है, क्योंकि रो में एलोकेट कब कर रहे थे? जब एक ही जीरो है. यस और नो? तो अब देखने का कॉलम, कॉलम में कुछ है क्या? नहीं है. नहीं है ना, तो कैंसिल नहीं करने का. ओके. नेक्स्ट फोर्थ में जाने का, देखो जीरो है क्या? हाँ जीरो है, पर ये कैंसिल हो चुका है. क्यों? क्योंकि यहाँ पे एलोकेट हो चुका है, तो यहाँ पे कुछ एलोकेट ही नहीं कर सकता हूं मैं. ओके. इज इट ओके? जस्ट लेट मी नो. यस यस सर. लास्ट वन में देखो कितने जीरो है? दो. नहीं कर सकते. तो अब कॉलम वाइज जाने का, इसमें तो एलोकेशन हो चुका है, तो क्या टाइम पास करूं? इसमें एलोकेशन हुआ है क्या? नहीं. एक ही जीरो है या नहीं? है. तो इसको एलोकेट कर दिया या नहीं? तो जब इसको एलोकेट किया तो रो में ये कैंसिल हो जाएगा या नहीं? यस और नो? यस यस. अब देखो सबको एलोकेशन मिल चुका है. देखो इस हर रो में या हर कॉलम में एक ही एलोकेशन है. देखो इसमें एक है, इसमें एक है, इसमें एक है, इसमें एक है. इसको प्रॉब्लम हो गया या नहीं प्रॉब्लम? इसमें कुछ एलोकेशन ही नहीं हुआ. ओके. और अपना रूल क्या था, हर जॉब हर मशीन पे एलोकेट होना चाहिए. एक भी मशीन या एक भी जॉब अनयूटिलाइज नहीं होना चाहिए. तो अगर ये मेरी मशीन है, सपोज जॉब है, सपोज करो 5, दिख रहा है जॉब 5, और ये है मेरी मशीन 4, तो एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या हो रहा है, मशीन 4 और जॉब 5 को कुछ मिल ही नहीं रहा है. यस और नो? यस और नो? बी इंटरएक्टिव. यस यस सर. अब क्या करना है? जब तक सब मतलब जब तक ना पांचों की पांचों चीजें एलोकेट ना हो जाए, तब तक मेथड रुकता नहीं है. ओके. तो अब क्या करने का, देखने का कौन सी रो है जो अनएलोकेटेड रह गई, अनएलोकेटेड रो को टिक करने का. ओके. अब जब अनएलोकेटेड रो को टिक किए तो उसमें जहां पर भी जीरो है, देखो अगर सब जीरो रहता ना तो सब रो को देखता, अभी जब अनएलोकेटेड रो को टिक किया तो उसमें जीरो यहां पर है, करेक्ट? एक ही जीरो है. अब उसके कॉलम को देखने का, देखिए उसके कॉलम को. अब जब उसके कॉलम को देख रहे ना, तो उसमें जहां पर भी जीरो है, दिख रहा है वो कॉलम? दिख रहा है ना? पहले रो को देखा, अनएलोकेटेड रो को टिक किया, फिर उसके कॉलम में गया. गया उसके कॉलम में, आया ना? यस सर. आई होप एवरीवन इज गेटिंग व्हाट आई एम सेइंग. यस सर. सबसे पहले क्या किया? समझ रहा है. सबसे पहले क्या किया? अनएलोकेटेड रो को देखा, फिर देखा वो अनएलोकेटेड रो नहीं जीरो है क्या? हाँ, असाइंड जीरो है, तो वो कॉलम को टिक किया. ओके. सुनो अच्छे से सुनो. सबसे पहले क्या बोला, ये देखो फिर से बताता हूं मैं, एकदम सिंपल. एक सेकंड, इसको कैंसिल कर. देखो
अनएलोकेटेड रो को टिक किया, अब जहां पर भी जीरो है, यहां पे जीरो है तो वो रो को कॉलम को टिक कर दो, जहां पे भी जीरो है, सपोज करो सब जगह जीरो है, ये भी जीरो है, ये भी जीरो है, ये भी जीरो है, ये भी जीरो, तो सब कॉलम को टिक कर देना, सिंपल। अब एक ही जगह जीरो है ना, सबसे पहले अनएलोकेटेड रो को टिक करने का, उसके बाद देखने का क्या क्या देखने का, सिर्फ ये देखने का कहां पे जीरो है, अच्छा यहां पे जीरो है, वो कॉलम को टिक कर देने का, ठीक है। अब वो कॉलम में देखने का कहां पे जीरो है, अच्छा यहां पे जीरो है, यहां पे जीरो है, ये तो पहले ही टिक हो चुका है ना, हुआ या नहीं, अब ये वाला कॉलम बचा है तो इसको भी टिक कर देने का, ओके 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 सर। यस सर, एकदम आसानी, एकदम आसानी। मैं तुमसे ही पूछ रहा हूं, सबसे पहले क्या करते हैं, अनएलोकेटेड रो को टिक करो, फिर वो रो में जहां पे भी जीरो है वो कॉलम को टिक करो, फिर वो कॉलम में जहां पे भी जीरो है वो रो को टिक करो, सिंपल, ओके। अब फिर देखने का, ये रो में कहीं पे और जीरो है क्या, नहीं, यहीं पे जीरो है तो ये कॉलम तो पहले से टिक हो चुका है, तो आगे कुछ कर ही नहीं सकता, घूम के वहीं पहुंचूंगा, करेक्ट ना, आई होप एवरीवन इज गेटिंग। अब तुम कुछ भी कर लो आगे बढ़ ही नहीं सकते, फिर यहीं पहुंचोगे, तो ये करने के बाद, इतना करने के बाद तुमने पूरा टिकिंग का मेथड कंप्लीट कर दिया, तो क्या करने का वो मैं बताता हूं तुमको, ठीक है। मैं एक अच्छा सा कलर ले लेता हूं, ठीक है। अब क्या करने का, अनटिक रो और टिक कॉलम से लाइन ड्रॉ करने का। अनटिक रो देखो कौन सी है, एक दो दिख रहा है, तीन, ये अनटिक रो है, ओके। कॉलम अनटिक कौन कौन सा है, एक अनटिक कॉलम, दो और कौन सा है, तीन और कौन सा है, चार, कर दिया लाइन ड्रॉ कर दिया, आया ना। यस सर, आई एम राइट, एम आई डूइंग एवरीथिंग राइट, जस्ट गिव मी अ सेकेंड। अनटिक रो और टिक कॉलम है कि, एक सेकेंड, ओके वन सेकेंड। हाँ तो पूरा कैंसिल हो गया, कुछ बचा क्या कैंसिल होने से, पूरा कैंसिल हो गया क्या? हाँ सर, हाँ सर पूरा हो गया। एक काम करो, एक काम करो यार, क्या डिलीट होता कि नहीं है, जस्ट वन सेकेंड, ओके नॉट एन इशू। ये बराबर है, यहाँ पे थोड़ा सा ना मुझे कंफ्यूजन है क्योंकि मैंने प्रॉब्लम देखा नहीं है, एक सेकेंड प्रॉब्लम हो जाएगा मुझे लिखने के लिए, वन सेकेंड, आई होप नन ऑफ द वैल्यूज गोज आउट, ऐसा नहीं है फिर, एक सेकेंड, ओके ये लास्ट वाला मिट गया क्या मेरे से, अच्छा लिख देता हूँ, क्या था, 3 0 2 1 0, एलोकेट किस पे हुआ था लास्ट वाला, इस पे एलोकेट हुआ था, इफ आई एम नॉट रॉन्ग इस पे ही हुआ था ना, हाँ नहीं सर, हाँ ना, हाँ सर इस पे ही हुआ था, तो किसी पे भी कर सकते हैं, वो इशू नहीं है। तुम अगर इधर से आते, इस साइड से आते तो ये एलोकेट हो जाता, इस साइड से आते तो ये एलोकेट हो जाता, वो प्रॉब्लम है, ठीक है। अब मैंने क्या बताया था, अनटिक रो टिक कॉलम, तो यार एक सेकेंड यार, कुछ तो गलती हो रही है, जस्ट गिव मी अ सेकेंड, ओके अनटिक रो टिक कॉलम, I have marked row and column. Antique row antique column बोला था ना यार, बराबर तो बोला हूँ। अरे यार ला, antique row antique column, so sorry. देखो ना, antique row कौन कौन सी है बता सकते हो? Antique row. सेकेंड, फर्स्ट, अंटिक रो, अंटिक रो, सेकेंड और थर्ड, बराबर। और टिक कॉलम कौन सा है? एक ही है यार, मैंने सब क्यों कैंसिल कर दिया? अंटिक रो कौन कौन सी है? सेकेंड, थर्ड और, सेकेंड, थर्ड और फिफ्थ, फिफ्थ। और टिक कॉलम कौन सा है? थर्ड वन, थर्ड। तो बस इतना ही कैंसिल होगा, मैंने सब कैंसिल कर दिया, मैंने टिक कॉलम के जगह अनटिक कॉलम कैंसिल कर दिया, सो सॉरी, ओके।
ओके अब क्या करना है, जो बचा हुआ है देखो 2, 9, 8, 9, 3, 7, 11, 6 यही बचा है ना, इसमें देखने का मिनिमम वैल्यू कौन सी है, कौन सी मिनिमम वैल्यू बची है, मिनिमम वैल्यू कौन सी बची है, 2. तो जो भी मिनिमम वैल्यू बची है ना, अब उसके बारे में क्या करने का बताता हूं. सबसे पहले क्या करने का, मिनिमम वैल्यू जो भी है, वन सेकेंड, उसको जो भी अनकवर्ड एलिमेंट है, ये सब अनकवर्ड एलिमेंट है, अनकवर्ड का मतलब जहां पे कोई भी क्रॉस नहीं आया, कुछ भी कटवर्ट नहीं हुआ है, उसमें से माइनस करने का. तो 2 - 2 = 0, 9 - 2 = 7 ओके, इसको कुछ नहीं करने का. ओके, 8 - 2 कितना रहेगा, 6, 9 - 2 = 7 ओके, ये वाली वैल्यू बाकी है. नेक्स्ट में कुछ नहीं करने का, देखो पूरी रो वैसी है ना, तो पूरी रो वैसे ही रहने दो. ओके ओके, नेक्स्ट फिर से कट हुआ है तो पूरी रो वैसे ही रहने दो, कुछ मत करो. नेक्स्ट देखो 3 - 2 कितना होगा, 1, 7 - 2 कितना होगा, 5, अगेन ये कट हुआ है या नहीं तो वैसे ही रहने दो. नेक्स्ट 11 - 2 कितना होगा, 9, और 6 - 2 कितना होगा, 4. इज इट ओके, इज इट ओके. नेक्स्ट फिर से कट हुआ है तो इट विल रिमेन एज इट इज. इज इट ओके फॉर एवरीवन? सर सेकंड रो कैसे कैंसिल हुआ, सेकंड रो कैसे कैंसिल हुआ, बताया ना, अनटिक रो, अनटिक, अनटिक इसको बोलते हैं, टिक इसको क्या बोलते हैं, कॉर्नर पे जो है क्या बोलते हैं इसको, टिक. तो अनटिक का मतलब क्या होता है, जहां पे टिक नहीं है. ओके ओके ओके, अनटिक रो मतलब जहां पे टिक नहीं है, यहां पे टिक नहीं है ना, अनटिक कट करने का और टिक कॉलम को कट करने का, सिंपल. ओके ओके, यस सर. अब सुनो सुनो, अब जहां पे सिंगल है, सिंगल दिख रहा है, यहां पे सिंगल लाइन है, उसको एज इट इज लिख देने का, 2, 1, 0 सिंगल लाइन है, सिंगल लाइन, ठीक है, 2, 1, 0, 3 एक ही सिंगल लाइन है, 0 और कहां सिंगल लाइन है, ये 1 पे भी सिंगल लाइन है, यहां पर भी सिंगल लाइन है, फिर यहां लिखने का 0 सिंगल लाइन, 6, 0, 1 सेम लिख सकते हैं, ठीक है. और कहां सिंगल लाइन है, देखो यहां पे भी सिंगल लाइन है, सिंगल लाइन मतलब इंटरसेक्शन नहीं हो रहा है, यहां इंटरसेक्शन नहीं है, तो इसको भी ऐसे लिख दो. यहां पे इंटरसेक्शन है, दिख रहा है, ये इंटरसेक्शन है, ये इंटरसेक्शन है, ये इंटरसेक्शन है, बराबर ना, तो ये भी वैसे ही आ जाएगा 0. जहां पर भी इंटरसेक्शन है ना, वहां पे मिनिमम वैल्यू ऐड करने का, क्या करने का, मिनिमम वैल्यू ऐड करने का. तो 6 + 2 कितना हो जाएगा, 8, 3 + 2 कितना हो जाएगा, 5, और 2 + 2 कितना हो जाएगा, 4. Has everyone understood? Yes, sir. अब फिर से बताता हूं, सबसे पहले जो अनकवर्ड एलिमेंट है उसकी मिनिमम वैल्यू देखो, सुनो, अनकवर्ड एलिमेंट की मिनिमम वैल्यू माइनस कर दो अनकवर्ड एलिमेंट में से, जहां पे सिंगल लाइन है एज इट इज रखो, जहां पे इंटरसेक्शन है वहां पे उसको ऐड कर दो, सिंपल. अब फिर से वही सेम प्रोसेस, कितने 0 है, 2, बराबर, कुछ नहीं कर सकते. सेकेंड रो में कितने 0 है, 1, है ना, 1. तो ये जैसे एलोकेट होगा तो ये क्या हो जाएगा, कैंसल, और कुछ है कैंसल होने को, नई कॉलम में. अब देखो थर्ड में कितने हैं, कितने हैं, 1 ही बचा, तो एलोकेट हो गया या नहीं थर्ड, तो थर्ड जैसे एलोकेट हुआ, चेक करने का, फिर ये कैंसल कर देने का. ओके सिंपल, इज इट ओके, इज इट ओके, यस सर. नेक्स्ट फोर्थ में कितने है, 1, तो फोर्थ में जैसे 1 0 है, ये क्या हो गया, कैंसल बेटा, इसमें एलोकेट हो गया ना, तो ये क्या हो जाएगा, कैंसल, जहां पे भी 0 है कैंसल. अब देखो फिफ्थ में कितने 0 है, कितने 0 है, 2, तो एलोकेट नहीं हो सकता. अब कॉलम वाइज जाएंगे, पहले में एलोकेट, दूसरे में एलोकेट करना पड़ेगा, तो कर दिया एलोकेट, तो ये क्या हो जाएगा, कैंसल. अब भी देखो, अब किसमें अनएलोकेशन हो गया, पहला वाला देखो, दिख रहा है, दिख रहा है या नहीं, आया ना, यस सर, पहले वाले में नहीं. अब इसको टिक करने का, क्या करने का, टिक, मैं टिक नए कलर से करता हूं, चलो
बस थोड़ा सबर से काम लो और ध्यान दो मेरे साथ, ध्यान दो। अब देखो पहले वाले में कुछ भी असाइन नहीं है तो अनएलोकेटेड को टिक करो, फिर देखो एक जगह जीरो दो जगह जीरो, दोनों कॉलम को टिक करो, नीचे टिक करना जरूरी नहीं है, कहीं पे भी टिक करो। ओके, जहां जहां जीरो है उसको टिक करो। अब ये कॉलम को अच्छे से देखो, अच्छा कहां जीरो है कहां जीरो है, हाँ यहां जीरो है, रो को टिक करो। ओके, और कहीं जीरो है क्या, नहीं तो रुक जाओ, समझ रहा है क्या कह रहा हूं। फिर इस पे जाओ, कहां पे जीरो है, कहां पे जीरो है, अच्छा यहां पे जीरो है, टिक कर दो। कर दिए टिक, यस और नो, यस और नो, यस और नो, यस सर। अब आगे देखो, खत्म नहीं हुआ कहानी। अब ये जब रो को तुमने टिक किया तो देखो यहां पे फिर जीरो है या नहीं है, तो फिर ये कॉलम को, कॉलम को जीरो है ना वहां, हाँ हाँ। फिर से बताता देखो, डोंट मेक इट कंफ्यूजिंग। ओके, फिर मैं बताता, कीप इट सिंपल एज यू कैन। जितना सिंपल रखोगे उतना आसान है, बहुत सिंपल है। देखो सबसे पहले देखने का अनएलोकेटेड कौन सी रो है, ये अनएलोकेटेड है, ठीक है। अब देखने का इसमें यहाँ जीरो है, यहाँ जीरो है, ठीक है, तो ये दोनों कॉलम को टिक कर देने का। फिर देखने का इसमें कहाँ पे जीरो है, यहाँ पे जीरो है, ओके, तो ये वाली रो को टिक कर देने का। फिर देखने का इसमें कहीं पे जीरो है, हाँ यहाँ पे जीरो है या नहीं, तो ये वाले कॉलम को टिक कर देने का, करेक्ट। अब देखने का ये वाले कॉलम में कहीं और पे जीरो है, हाँ यहाँ पे जीरो है, तो ये वाली रो को टिक कर देने का, सिंपल। अब कुछ नहीं कर सकते यहाँ पर, कुछ भी नहीं कर सकते, ओके, कर ही नहीं सकते। थर्ड कॉलम का बचा है, हाँ तो थर्ड का देखते ना, अभी बाकी है, वो देख रहा हूँ। अब देखो इसमें कहाँ पे जीरो है, कहाँ पे जीरो है, यहाँ पे, तो इसको टिक कर देने का। यहाँ पे कहीं जीरो है, नहीं है, रुक जाने का, सिंपल, सिंपल, इज इट सिंपल, यस सर, यस सर। अनटिक रो कौन सी है, टिक कॉलम कौन सा है, दिख रहा है, कैंसिल कर दो, इज इट ओके, इज इट ओके। किसी को फिर से एक्सप्लेनेशन चाहिए बोलो, मैं फिर एक्सप्लेन करूंगा, जल्दी बोलो, एक ही बार समझना है बस इसको, टेक योर टाइम, एनीवन, हां सर, ठीक है, चलो, अल्लाह करे खुद से, हाँ डिलीट हो रहा है, माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है। देखो सबसे पहले क्या बताया, अनएलोकेटेड रो को टिक करो, फिर उसमें जहां पे भी जीरो है वो वाले कॉलम को टिक करो, फिर वो कॉलम में जहां पे भी जीरो है वो रो को टिक करो, फिर अगर उसमें कहीं पे भी जीरो है तो वो कॉलम को टिक करो, फिर देखो वो वाले, समझ रहा है, वो वाली रो में अब तुम आगे जा ही नहीं सकते, देखो ना ये वाले में यहाँ पे जीरो था तो तुमने इसको टिक कर दिया। फिर से देखो, फिर से एक बार, फिर से मेरे से कहीं गलती ना हो जाए। देखो सबसे पहले इसको टिक किया, फिर ये टिक हो गया, ये टिक हो गया, फिर इसमें मैंने क्या देखा, ये जीरो एलोकेटेड है, टिक कर दिया, ठीक है। फिर इसमें देखा यहाँ पे जीरो है, तो अगर जीरो है तो ये कॉलम टिक हो गया, फिर देखा इसमें कहीं पे जीरो है, हाँ यहाँ पे जीरो है, तो ये टिक हो गया, डन। अब आगे तुम कितनी भी कोशिश करो कहीं जा ही नहीं सकते, क्योंकि यहाँ का जीरो खत्म, यहाँ का जीरो खत्म, सब टिकिंग हो चुकी। अब इसको देखेंगे, इसमें इसमें यहाँ पे जीरो है जीरो, तो ये टिक हो गया। अब आगे यहां से कहीं नहीं जा सकता, अगर कहीं और जीरो रहता तो वो कॉलम को टिक करता, सपोज करो यहाँ पे जीरो रहता, समझ रहा मैं क्या कह रहा हूं, तो अब ये करने के बाद ये वाले कॉलम को टिक करता, फिर ये कॉलम को टिक करने के बाद यहाँ पे फिर से जीरो है तो ये रो को टिक करता, समझ रहा मैं क्या कह रहा हूं, इज इट ओके नाउ, यस सर, टिक रो और टिक कॉलम, क्या बोल रहा हूं, टिक कॉलम, पहले लास्ट टाइम गलती कर दिया था मैं, तो टिक कॉलम वन, टिक कॉलम टू, टिक कॉलम थ्री। अब हमको क्या करना है, सिंपल सी चीज याद रखो, जो वैल्यू अनएलोकेटेड है, ठीक है, देखो ये कट हो चुका है, हाँ इसको मत देख लेना, ध्यान से देखना। अब जो बचा है 7145 और क्या बचा है 6414, मिनिमम क्या है, मिनिमम क्या है, वन। तो अब बताता हूं, डायरेक्ट स्टार्ट करते हैं, जहां पे एक कट है वहां पे एज इट इज लिखना है, तो जीरो वैसी रहेगा, टू वैसी रहेगा, जीरो वैसी रहेगा, वन वैसी रहेगा। यहाँ पे डबल टिक है या नहीं, देखो यहाँ पे डबल है या नहीं, इंटरसेक्शन है या नहीं, तो यहाँ पे 3+1 क्या हो जाएगा, 3+1 4, ओके,
अब जहां पे कुछ भी नहीं है अनकवर्ड है तो वहां पे माइनस करना है या नहीं, तो 7-1 6, 1-1 0, 4-1 3, 5-1 4. अब यहां पे है या नहीं कवर्ड, सिंगल लाइन है या डबल लाइन बोलो? सिंगल लाइन है, जीरो रहेगा या नहीं? वेरी नाइस। अब यहां पे भी सिंगल लाइन है 0 8 5 0, डबल लाइन है तो ऐड हो जाएगा यानी 5, कंफर्म। अब नया लास्ट देखते हैं ध्यान से करने का, फिर 6 सिंगल लाइन 6, फिर 0 फिर 0 फिर 9 और लास्ट में डबल लाइन तो क्या हो जाएगा 2। अब देखते हैं क्या रहेगा, सिंगल लाइन कोई लाइन नहीं है तो 7-1 6 5 0 3, और यहां पे सिंगल लाइन है या डबल लाइन, सिंगल लाइन तो 0 हो गया। हो गया यस सर। फिर से एलोकेट करते हैं, पहली रो में कितने जीरो है 2, नहीं कर सकते। दूसरी रो में कितने जीरो है 2, नहीं कर सकते। तीसरी रो में कितने जीरो है 3, नहीं कर सकते। चौथी रो में कितने जीरो है 1, बराबर एलोकेट किया तो ये क्या हो गया कट, बराबर यस और नो? यस सर बराबर। आप देखते हैं कितने जीरो है 2, कुछ नहीं कर सकते, लेट इट बी एज इट इज। ओके अब आते हैं कॉलम वाइज, कितने जीरो हैं 2, फिर कितना जीरो है 1, 1 है या नहीं? 1 है सर, 2 है नीचे भी, 2 है तो नहीं एलोकेट कर सकते। फिर इसमें देखो एलोकेट हो चुका है, इसमें कितने हैं जो 2, इसमें कितने 2, फंस गए ना तुम सब, 2 2 2 2 आ रहे या नहीं? आया ना? हां सर। एक और तरीका, फिर से रो में जाओ, कितना जीरो है बेटा? अब पहली रो में कितना जीरो है, कट हो चुका ना ये, कितना जीरो है 1, 1 तो ये कट हो गया या नहीं? पहले पूरा कॉलम करने का, घाई नहीं करने का कभी भी, रो करने का पूरा, फिर कॉलम करने का पूरा, फिर रो करने का पूरा, ऐसे करते रहो, प्रॉब्लम नहीं होगा। तो ये कैंसिल हो गया, करेक्ट ना? अब देखो इसमें कितना जीरो है, कितना जीरो है 2, कुछ नहीं कर सकता। कितना है 2, इसमें तो एलोकेट हो चुका, इसमें 2, कुछ नहीं कर सकता। अब कॉलम वाइज जाता, एलोकेट हो चुका, इसमें 2 है, इसमें 2 है, इसमें 2 है, बराबर। तो अब तुम ट्रबल में आ रहे या नहीं, यस और नो? यस और नो? यस सर, यस सर। कभी भी ऐसा हो कि 2-2 जीरो मिले तो इसको बोलते हैं केस ऑफ अल्टरनेट ऑप्टिमम। क्या बोलते हैं? केस ऑफ अल्टरनेट ऑप्टिमम। अल्टरनेट ऑप्टिमम केस में रैंडम सिलेक्शन कर लेने का, मेरा मन कर रहा ये वाला जीरो सेलेक्ट करने का, मैं कलर दूसरा यूज करता हूं ताकि ये टेबल को वापस यूज कर सकूं तुम्हें दूसरा सॉल्यूशन दिखाने के लिए। ओके जस्ट गिव मी अ सेकंड। अब इसमें से कोई भी एक सेलेक्ट करने का, जो मन कर रहा है कर लो, मेरा ये मन कर रहा है सेलेक्ट करने, तुम ये भी कर सकते थे। तो जब मैंने ये सेलेक्ट कर लिया, मैं मजबूरी सेलेक्ट कर रहा हूं, ठीक है, रैंडम एलोकेशन है, तो ये और ये क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, कैंसिल, यस और नो? इसको टाई ब्रेकर भी बोलते हैं। जब भी 2-2-2 हो रहा है और कोई मतलब, प्रॉब्लम क्या है, अपन टिकिंग कब करते हैं पता है? टिकिंग, देखो टिकिंग करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या थी, सब जीरो एलोकेट हो जाना चाहिए या सब कैंसिल हो जाना चाहिए, गौर करो, दिख रहा है? टिकिंग मेथड कब चलता, सब एलोकेट हो जाता है या जितने जीरो है सब कैंसिल हो जाते हैं? इसमें प्रॉब्लम क्या है, एलोकेट भी नहीं हो रहा, कैंसिल भी नहीं हो रहा, इज इट ओके? Am I able to communicate whatever I am trying to communicate? Yes, sir. Ticking वाला method कब काम करता? जब सब allocate हो जाए या सब zero cancel हो जाए। इसमें problem क्या हुआ? Zero ना cancel हो रहे ना allocate हो रहे। तो इसको क्या बोलते हैं? Randomly allocate करते alternate optimum। तुम इसको भी कर सकते थे allocate बेटा, इसको भी। मैंने इसको कर दिया तो ये दोनों cancel हो गया। अब इस पे जाओ, allocate होगा या नहीं? Yes, हो जाएगा allocate। तो ये क्या हो जाएगा? Cancel। अब एक ही बचा या नहीं? हो गया allocate। देखो सब रो में एक एक है या नहीं? सब रो में देखो एक एक दिख रहा है या नहीं? हाँ सर, सब रो में। सब कॉलम में भी एक एक दिख रहा है या नहीं? मतलब सिंगल एलोकेशन हुआ या नहीं? यस और नो? यस सर। यस सर। अब ध्यान दो, इसकी इसका नंबर याद रखो। ये देखो ये पहले नंबर पे है, ये चौथे पे है, ये पांचवे पे है। ये नंबर लिख लेते ना यार, मेरे को आसान रहेगा। पहला चौथा, क्योंकि मेरे पास क्वेश्चन नहीं है अभी। पहला चौथा पांचवा और फिर क्या है, तीसरा दूसरा, बराबर ना? 1 4 5 3 2 करेक्ट, यस और नो? तो अब ये क्वेश्चन है, ये देखने का।
वन नंबर पे क्या है, वन करेक्ट, फोर यस और नो, फोर था ना कि फाइव था, फोर था या फाइव था, फोर था, फोर फाइव थ्री थ्री टू, ये सबको ऐड करो, इलेवन प्लस सिक्स ओके प्लस 16 कितना हो गया देखो, 27 33 33 प्लस 17 60 60 प्लस 10 कितना हो गया 70, तो दिस इज द मिनिमाइज्ड वैल्यू, ये आपका मिनिमाइज्ड कॉस्ट है। और एलोकेशन क्या है, मशीन 1 इज एलोकेटेड टू जॉब, जॉब 1 इज एलोकेटेड टू मशीन 1, जॉब 4 इज एलोकेटेड टू मशीन 2, यस और नो, लिख सकते ऐसे तुम, अगर मशीन रहता, मशीन 1 इज एलोकेटेड टू जॉब 1 यस और नो, मशीन 2 इज एलोकेटेड टू जॉब 4 ओके, मशीन 3 इज एलोकेटेड टू विच जॉब, जॉब 5, मशीन 4 इज एलोकेटेड टू जॉब 3 एंड मशीन 5 इज एलोकेटेड टू जॉब 2, इज इट ओके सर, 60 आ रहा होता 70 है, हाँ हाँ ठीक है, गलती हो गई मेरे से, 60 ओके ओके ठीक है, और सब ठीक है, अंडरस्टूड, हाय है ना, आई कॉल यू इन सम टाइम आफ्टर द लेक्चर, हेलो या आई कॉल यू इन सम टाइम, आई कॉल यू इन सम टाइम ओके, सुनो हो गया इतना, हो गया, यस सर हो गया, बड़ा क्या बात है, बच्चे बड़े खुश हो जाते हैं मेरे यार, हाँ हेलो स्टूडेंट्स हाउ आर यू, हेलो सर, हाँ हाँ कहाँ हो तुम लोग, हो ना, हाँ सर है, अब एक काम करते हैं इसी को दूसरे तरीके से करते हैं, ध्यान दो, जीरो सिक्स जीरो सिक्स सिक्स ओके, नेक्स्ट टू जीरो एट जीरो फाइव, नेक्स्ट इज जीरो थ्री फाइव जीरो जीरो 14093, लास्ट इज 40520 ओके, जो जो एलोकेट हो गया था वो एलोकेट रखते हैं, ये एलोकेट हुआ था और क्या ये नहीं हुआ था ना, बराबर हरे वाले एलोकेट हुए थे ना, बस अब मैंने ये सेलेक्ट किया था या नहीं, आई होप यू रिमेम्बर, इज एवरीवन देयर विथ मी लिसनिंग टू मी, आर यू यस सर, आर यू एंजॉयिंग द टॉपिक, राइट, दिस वॉज कैंसल्ड, और क्या कैंसल था हरे से, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, और क्या कैंसल था, ये भी कैंसल था और ये भी कैंसल था, हरा दो ही कैंसल था ना बस, अब देखते हैं, मैंने ये एलोकेट किया था, इसके जगह अगर मैं ये एलोकेट कर देता तो क्या होता, ये कैंसल होता या नहीं, और क्या कैंसल होता, ये कैंसल हो जाता, बराबर हाँ या ना, यस और नो, अब इसमें एलोकेशन पॉसिबल था नहीं, इसमें एलोकेशन हो चुका है तो ये एलोकेट होगा या नहीं, सिंगल है तो जैसे ही एलोकेट होगा ये कैंसिल होगा और ये एलोकेट हो जाएगा या नहीं, करेक्ट, देखो हर रो में एक ही है, हर कॉलम में एक ही है, नंबर लिख लेते हैं क्योंकि मेरे पास क्वेश्चन नहीं है, वन टू बराबर ना, वन टू फोर थ्री फाइव, वन टू फोर थ्री फाइव, वन टू फोर थ्री फाइव, आई एम जस्ट गोइंग टू द क्वेश्चन, देखते हैं, वन टू फोर थ्री फाइव, तो वन टू फोर थ्री एंड लास्ट वन इज फाइव, ऐड करके देखो, इलेवन प्लस सेवन प्लस ट्वेल्व प्लस सेवनटीन प्लस थर्टीन, सेवनटीन प्लस थर्टीन इज थर्टी, बराबर, एंड दिस इज हाउ मच, 42 60 आ रहा, 30 60 आ रहा, आ रहा है क्या मेरा कुछ, हाँ सर 18 हाँ बराबर 60 आ रहा है, करेक्ट ना, तो व्हाट यू आर गेटिंग इज अल्टरनेट ऑप्टिमम, राइट, एंड इस बार एलोकेशन अलग हो रहा है या नहीं, थोड़ा सा अलग हो रहा है, कुछ सेम आ रहा है कुछ एलोकेट अलग हो रहा है, ओके इज इट ओके, हैव यू अंडरस्टूड, यस सर बराबर, चलो